अगर आपकी गाड़ी झटके ले रही है, सडन पावर लॉस हो गया है आपकी गाड़ी का, आपको लग रहा है गाड़ी में दम नहीं रहा है, तो आपकी गाड़ी का मिसफायर प्रॉब्लम है। मिसफायर का मतलब जैसे आपकी गाड़ी का ये 4 सिलेंडर है, इसमें किसी एक सिलेंडर का काम ना करना। ये इसीलिए हो रहा होता है क्योंकि या तो इसमें पेट्रोल नहीं जा पा रहा है या उसे करंट नहीं मिल पा रहा है। इस गाड़ी में तीसरा सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। जब भी आपकी गाड़ी मिसफायर करे तो स्पार्क प्लग या फ्यूल इंजेक्टर चेक करवाएं।